ब्रह्मपुर बजार में पियाज दर किलो पिछा 90 टंका बिक्री होछि। सप्ताह तले एही दर 70 टंका रहिथा बेले वर्तमान 20 टंका वृद्धि पाइछि। पाइकर दर सठिक तथ्य मिल नथिबारु शहर में खुचरा दर नियंत्रित हो पारु नाही। सरकार 58 टंका ग्राहक को पियाज जोगाई दैछंती एवं सरकार 5टी काउंटर होइता कहा जाइछि। तबे किपरि एथने खाउटी विभाग दृष्टि पड़ु नाही सेथने साधारण तीव्र प्रतिक्रिया प्रकाश पाइछि। पियाज साधारणतः महाराष्ट्र, पुणे, शिरडी, अहमदनगर, नासिक समेत आंध्र प्रदेश किसी जिल्लार आम राज्य को आसी थाए। तेणु पियाज दर नियंत्रण पर जिला प्रशासन पक्षर खाउटी विभाग कर्मचारी नेतृत्व में चढ़ाऊ कर असाधु व्यवसायी आईनगत कार्यानुष्ठान ग्रहण करने जरूरी हो पड़ी।